अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास जो है लैपटॉप डीअसेंबलिंग के लिए उसका मॉडल है एसर E1531। होपफुली आपको नज़र आ रहा होगा। और चलें इसकी डीअसेंबलिंग स्टार्ट करते हैं। अच्छा, इसकी डीअसेंबलिंग भी इस वजह से करें कि कस्टमर इसके पैनल्स वगैरह रिप्लेस करवाना चाह रहा है, कुछ इसकी मेंटेनेंस वगैरह है, तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लैपटॉप को उल्टा करेंगे और जैसे कि आप देख रहे हैं कि लैपटॉप की हालत काफ़ी ज़्यादा नाजुक है और मोस्ट ऑफ द स्क्रूज जो कि ऑलरेडी ओपन है। ठीक है, अच्छा विदाउट बैटरी है। पैनल की कंडीशन काफ़ी रफ़ है। पैनल वगैरह यहाँ से आप देख सकते हैं कि ब्रेक है ओवरऑल सारा जो है ना, और यहाँ से भी नज़र आ जाएगा ये चीज़, सारी की सारी डैमेज है। और उसके बाद जो है इसका मदरबोर्ड का भी इशू है, तो इसकी बोर्ड की भी रिप्लेसमेंट है, इसका डी पैनल की भी रिप्लेसमेंट है। तो मैं आपको डीअसेंबलिंग करके दिखा दूं कि इस लैपटॉप को अगर आपको खोलना पड़े तो आप कैसे करेंगे। और उसके बाद हमने बोर्ड वगैरह पैनल जो चेंज करने हैं, चेंज करने के बाद हम इसको हैंड ओवर करेंगे कस्टमर को। ये इसका ई कवर ओपन हो गया। ई कवर ओपन होने के बाद हम इसके हार्ड ड्राइव को रिमूव कर लेंगे। अच्छा, हार्ड ड्राइव को रिमूव करने के लिए जस्ट हमने इसको पीछे थोड़ा स्लाइड करवाना है। हाँ, यहाँ पे स्क्रूज़ लगे होते हैं, स्क्रूज़ नहीं लगे हुए तो हमने इसको थोड़ा सा पीछे स्लाइड करवाएंगे। और इनके अगर ये स्लाइड नहीं हो रही तो कोई ना कोई स्क्रू इसको ज़रूर होल्ड कर रहा होगा। ये स्क्रूज़ कोई भी नहीं है। अच्छा, इसका एक तरीकाकार ये होता है, आप फ्लैट पेचकस लेके अच्छा हार्ड के उस पार्ट पे जहाँ पे कोई करेक्टर वगैरह ना हो वहाँ पे ज़ोर लगा के थंब की मदद से इसको आप पीछे को स्लाइड करवा देंगे। ये हो गया। अब इस तरीके से हमारी हार्ड ड्राइव बाहर आ गई। हार्ड ड्राइव बाहर आ गई। उसके बाद ये हम रैम को उतार लेंगे, तो ये रैम हम अपनी साइड पर रख देंगे। उसके बाद हम इसके वाईफाई की एंटीनास को अलग करेंगे और इसके स्क्रू को ओपन करने के बाद इसका वाईफाई कार्ड निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से। अब बारी आ गई ओवरऑल सारे स्क्रूज़ की। वन बाय वन हम सारे स्क्रूज़ ओपन कर लेंगे। कुछ इस तरीके से सारे स्क्रूज ओपन होते जाएंगे। ऑप्टिकल ड्राइव बाहर आ गई और यहाँ पे एक ये स्क्रू रह गया, एक ये रह गया और एक ये रह गया और एक ये रह गया और एक ये भी रह गया। सही है। और एक ये भी है। मैक्सिमम कोशिश कीजिएगा कि कहीं पे भी ज़ोर लगाने से पहले जितने स्क्रूज हो वो सारे ओपन हो जाए। स्क्रूज ऑलमोस्ट सारे ओपन हो गए। ये इसका कैप ये भी हटा देंगे और उसके बाद ये वाईफाई के एंटीनास की केबल ये भी अलग कर लेंगे। और यहाँ पे अभी भी स्टिल एक स्क्रू बाकी है। असल में कैमरे की वजह से मुझे लैपटॉप बिल्कुल स्ट्रेट रखना पड़ रहा है और जो कि मेरे आई पॉइंट से थोड़ा सा एंगल डिफरेंट आ रहा है। ऑलमोस्ट सारे स्क्रूज ओपन है, कोई भी स्क्रू पीछे नहीं है। और चले ये इसका SD कार्ड है, SD कार्ड का स्लॉट फिलर है, उसको भी निकाल लेंगे। लैपटॉप को इस तरह हाथ रख के कि अब नीचे के स्क्रूज खुल चुके हैं,
तो अभी अगर हम डायरेक्ट बगैर हाथ रख के इसको खोलेंगे तो इसके हिंजेस जो है ना वो डी पैनल से टूट जाएंगे। फिर भी एहतियात करनी है, हालांकि पहले टूटा हुआ, मगर जितना एहतियात हम कर सकें ताकि किसी भी चीज़ को का जो नुकसान है वो कम से कम हम कर सकें। ओपनर की मदद से हम ये कीबोर्ड के लॉक्स को पीछे स्लाइड करवाएंगे। अच्छा, मुझे वैसे इन प्लास्टिक के ओपनर से मज़ा नहीं आता काम करने का, मगर क्या करें, हमारी मजबूरी है कि मेटल से कंडक्टिंग हो जाती है और करंट पास आउट हो जाता है, तो हमें एहतियात के लिए ये करना पड़ता है। अदरवाइज़ ये इतने नाजुक और फ्लेक्सिबल होते हैं कि ये जाते रहते हैं। पर अभी ये कीबोर्ड है और फिर भी मैं ओपनर यूज़ कर रहा हूँ, वन ऑफ द माई फेवरेट ओपनर, कुछ इस तरीके से। अच्छा, इससे हम इसको यहाँ पे पीछे स्लाइड करवाएंगे और थोड़ा सा होल्ड करना है और हमारा कीबोर्ड बाहर आ जाएगा। ये चीज़ इसी तरीके से सारे वन बाय वन करके ये होते चले जाएंगे और हमारा कीबोर्ड ऑटोमेटिकली लिफ्ट होता जाएगा। ये कीबोर्ड एक दफ़ा उठ जाए, अब फिंगर्स की मदद से हम इसको थोड़ा सा पुल करेंगे और यहाँ से ये लॉक भी किया और इस लॉक को भी हम थोड़ा सा पीछे स्लाइड करवाएं और ये चीज़ जैसे ही हमारा हो गया, अब हम इसको इस तरीके से इस लॉक को अलग करेंगे। तो ये लॉक भी डैमेज है, लैपटॉप की बहुत ज़्यादा नाजुक कंडीशन है, बहरहाल फिर भी जाहिर सी बात है हमें अपना जॉब तो डन करना देंगे। और ये चीज़ और ये चीज़, इसके बाद क्या रह गया, इसके बाद रह जाती है इसकी फिटिंग। अच्छा जी, इसके मुझे याद आ गया, इसके कुछ स्क्रूज अभी बाकी रह गए हैं जो कि एलईडी के पैनल बैटरी के नीचे लगते हैं, जो कि ये है, 2 स्क्रूज हमें ओपन करने हैं अपने मिनी T4 से। ओके, पेपर कटर से इस प्लास्टिक को काट देंगे ताकि ये भी कहीं पे होल्ड ना करे, क्योंकि ओवरऑल सारा जो है ना पैनल यहाँ से डैमेज है ये इस तरीके से, अदरवाइज ये हिंजेस जाते रहते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ से बहुत तरीके से इसको लिफ्ट करेंगे, कहीं पे अगर पैनल होल्ड हो रहा हो तो वो गौर करना है कहाँ से है, कहीं ना कहीं कोई स्क्रू ज़रूर लगा होगा। फिर अगर अभी भी ये होल्ड हो रहा है तो नहीं, अभी तक स्क्रू तो कोई भी नहीं है। चल अपना वैसे अपना हो रहा होगा। ये कुछ इस तरीके से इसका पैनल अलग होगा। पैनल ऑलमोस्ट ठीक है, गुजारा कर जाएगा, माइनर सा थोड़ा बहुत है, कर जाएगा। इसको साइड पे रखते हैं। अब आ जाती है बारी हमारे हिंजेस और इन चीज़ों की। ओके, इसके स्पीकर्स भी जा चुके हैं, कस्टमर ने हमें अलाउ नहीं किया इसके स्पीकर्स की रिप्लेसमेंट के लिए, तो हम जस्ट मदरबोर्ड और डी पैनल रिप्लेस करेंगे। अच्छा,
कुछ इस तरीके से हमारा बोर्ड सामने आ जाएगा। और ये इसके हिंजेस जो कि ऑलमोस्ट जा चुके हैं। ये इसके और ये इसका सीमोस बैटरी इसकी देख देंगे। उसके बाद ये चीज़ और ये चीज़ ये स्पीकर भी बाहर आ गया। अब दूसरे स्पीकर के स्क्रूज भी ओपन कर देते हैं। इस तरीके से ये इसका कंप्लीट बोर्ड बाहर आ जाना चाहिए। ये चीज़ ये इसका पूरा मदरबोर्ड बाहर आ गया। मदरबोर्ड बाहर आने के बाद हम उसके एलईडी पैनल को अलग कर लेते हैं इससे। ये इसका कंप्लीट पैनल अलग हो चुका है। और इसके बाद हम इसके यूएसबी कार्ड को भी अलग कर लेंगे। उसके बाद ये ऊपर को लिफ्ट होगा। कुछ इस तरह से बस स्ट्रिप्स ठीक है। ओवरऑल लुक्स गुड। चलो तो सब अलग रखते हैं। और ये एलईडी को भी अलग रखते हैं। मैं तब तक मंगवा लूँ अपने पैनल और मदरबोर्ड को। तो टेक अ शॉर्ट ब्रेक। ले जी हमारे पास हमारा नया डी पैनल और दूसरा मदरबोर्ड आ चुका है। जिन दोनों चीज़ों को हमने फिक्स कर दिया कि उसका अंदाज़ा है आपको कि जस्ट बॉडी पैनल पे रखवा के इसको एडजस्ट करना होता है। तो इसके बाद जैसे बॉडी पैनल पे एडजस्ट कर लेंगे। और अब इसकी हम वायरिंग शुरू करते हैं। तो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, ज़्यादा ट्रिकी भी नहीं है। तो चलें सबसे पहले ये इसकी एलईडी केबल जो कि यहाँ पे कुछ इस तरीके से फिक्स होगी और बैक एंड पे यहाँ से इस तरीके से ये आएगी। ये लगने के बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाएगी इसकी, जो हमने यहाँ पे अच्छा ये इसकी वाईफाई एंटीना की केबल है और ये इसकी अर्बन कैम की केबल है। और ये आ जाएगी इस तरीके से यहाँ पे। और ये सारी की सारी
यहाँ इस तरीके से, और यहाँ से ये नीचे से ऐसे इधर, और ये यहाँ से आ जाएगी। ये इसकी माइक की केबल है। अच्छी यहाँ पे कुछ इस तरीके से एडजस्ट हो जाएगी ऐसे। अच्छा, इसके बाद हम इसके वाईफाई के जो केबल्स हैं उनको फिक्स करते हुए लाएं। ऊपर से भी आ सकते हैं। ऐसे ये करना है ना, यहाँ से ये टेप, डबल टेप जो है, मास्किंग टेप, सॉरी मास्किंग टेप की मदद से हम इसको भी उठा सकते हैं। किसी भी तरह से वायर की ग्रिप नहीं आ रही तो यहाँ से गुजरती जाएगी और इजीली फिक्स हो जाएगी। कोई ऐसे, और यहाँ से उतरेगी नीचे, और यहाँ पे ऐसे, और यहाँ से आके इधर, और यहाँ से गुजरेगी ये नीचे से। थोड़ा सा बोर्ड को लिफ्ट कर लेंगे और यहाँ से आ जाएगी। कुछ इस तरीके से। और स्क्रू को हम वापस से यहाँ लगा देंगे। नीचे से हम यहाँ पे इसको खींच लेंगे और ये केबल यहाँ पे आ जाएगी। और इसके बाद ये केबल जो है ये ऊपर से ही आएगी इस तरीके से। यहाँ ये केबल का पैटर्न बना हुआ है, यहाँ से नीचे चली जाएगी। इसको और अच्छे तरीके से कि केबल अपनी जगह से मूव ना करे, हम लोग मास्किंग टेप या फिर स्क्वाश टेप यूज़ कर लेंगे। और मेरे पास रात के इस टाइम मास्किंग टेप अवेलेबल है। स्क्वाश टेप ही यूज़ कर रहा हूँ। कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये, और फिर उसके बाद यहाँ से हम वायर को नीचे गुजार के लैपटॉप को थोड़ा सा उठा लेंगे। स्क्वाश टेप से इसको ये बैठा देंगे। ये केबल अपनी जगह से मूव नहीं करेगी। होने के बाद ये इसकी यूएसबी कार्ड का जैक, इसको नीचे से बैठा देंगे। अब बारी आ जाएगी इसके स्पीकर्स की, और इसके स्पीकर्स यहाँ, एक यहाँ, और एक यहाँ, और एक यहाँ। That's it। उसके बाद हम इसके जैक्स को बिठा देंगे।
और ये यहाँ पे इस पे फुल साइज के स्क्रूज, ये इसकी ऑलमोस्ट वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। और उसके बाद अब इसको एक दफ़ा हम लोग इसको ऑन करके इसका डिस्प्ले ले लें, देन फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। अभी जस्ट हम लैपटॉप का डिस्प्ले ले लेंगे, देन फिर आगे इसको कंटिन्यू करेंगे। अब हम इसका डिस्प्ले ले लेते हैं और जैसे हमने बटन दबाया ये लैपटॉप का डिस्प्ले आ चुका है। अब हम लैपटॉप को अपना मज़ीद बाकी पैक करते हैं। इसका डिस्क जैक को डिस्कनेक्ट करके अच्छा, ये सर पैकेट बेल्ट की इन मॉडल्स को बहुत ध्यान से ओपन क्लोज़ करना। जब भी हमने इसके स्क्रूज़ नहीं लगे होंगे तब इस तरीके से हमने इसको हाथ रख के कंप्लीट बंद करके नीचे को दोनों साइडों से ज़ोर लगा के फिर इसको बंद करना है, अदरवाइज़ इसके हिंजेस जाते रहेंगे। बहुत नाजुक हिंजेस हैं ना इन मॉडल्स के, मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट इसको कहा जा सकता है कि वो है। ये मैं जितने स्क्रूज ओपन किए थे एज स्टेज वापस लगने जा रहे हैं। अब ये इसकी वायरिंग कर दें। ये एज इट इज इसके हो जाएंगे। जहाँ जहाँ स्क्रूज में से वो सारे स्क्रूज पूरे करके तो अच्छा। बाकी मेरे माइंड में एक चीज़ आ रही है कि कस्टमर से एक दफ़ा वेरीफाई कर लिया जाए
इसके स्पीकर्स का। तो अभी रात के तकरीबन 3 बज रहे हैं जिस टाइम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो ये टाइम वैसे भी मुनासिब नहीं है। तो अभी हम आज के वीडियो को यहीं पे रोकते हैं, और बाकी ओवरऑल जस्ट सिंपल है, कुछ भी नहीं पीछे रह गया। जस्ट कीबोर्ड को हमने ऊपर रख के फिक्स करना है, और उससे ई कवर के हमने स्क्रूज़ लगाने हैं और हार्ड ड्राइव लगानी है, और हमारा लैपटॉप कंप्लीट है। तो ये थी आज की डीएसएमलिंग, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।